क्या हो अगर हम एसिड में मेटल को डालेंगे? आइए इसे प्रैक्टिकली करके देखते हैं। तो इस टेस्ट ट्यूब में जो आप देख रहे हैं ट्रांसपेरेंट, ये डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड है। यहाँ पे आपको दिख भी सकता है। और इसमें हम डालने जा रहे हैं मैग्नीशियम मेटल और देखते हैं फिर क्या होगा। अब आप देख सकते हैं कि इसमें वाइट सा आपके कलर आना शुरू हो गया है और साथ में कुछ बबल भी ऊपर आते हुए दिख रहे होंगे, जो कि बता रहा है कि इनमें रिएक्शन स्टार्ट हो गया है। A few moments later. तब आप देख सकते हैं कि रिएक्शन कितनी फास्ट हो रहा है। आपको दिख रहा होगा कि इस मैग्नीशियम रिबन में से जो है बबल्स निकल रहे हैं। आइए अब इसे साइंस के चश्मे से समझते हैं। बेसिकली आपने जो देखा कि हमने जब मैग्नीशियम रिबन को डाला एसिड के अंदर तो बबल से उठने लगे थे। यहाँ पे बेसिकली रिएक्शन हुई है मेटल की एसिड के साथ, और जब भी मेटल एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करता है। जो टेस्ट ट्यूब के अंदर आपको वाइट सा सॉल्यूशन दिख रहा था वो मैग्नीशियम क्लोराइड का था, और जो बबल्स आपको उठते हुए दिख रहे थे वो हाइड्रोजन गैस के थे। तो हम जो है हाइड्रोजन गैस को कंफर्म करने के लिए टेस्ट भी करते हैं, जिसे पॉप साउंड टेस्ट कहते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जैसी बर्निंग कैंडल हम टेस्ट ट्यूब के पास ले गए, वहाँ पे जो है पॉप साउंड प्रोड्यूस हुआ, जो कंफर्म करता है कि हाइड्रोजन गैस ही प्रोड्यूस होता है। ये जो रिएक्शन थी वो बेसिकली हाईली एक्सोथर्मिक होती है, यानी कि लार्ज अमाउंट में हीट भी प्रोड्यूस होता है। और वहीं पे अगर मैं रिएक्शन की बात करूं तो यहाँ पे मैग्नीशियम हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करके मैग्नीशियम क्लोराइड और हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करता है। ऐसे ही और इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट को जानने के लिए डीसीसी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेट कर दीजिए।